और आज चैनल पर कोई भी नया चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन ऑन कर देना। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना। ये एक स्टोर लॉक लगा है, देखा नहीं था अरे यार देख काम करो ना, क्या करके बुढ़े ताड़ा करता दिन भर। कैसे आवाज आ रही है? अरे यार देखा था, बंद नहीं हो पाया दरवाजा। बेकार घर, इतने बेकार कमरे में जो रखा है पंखा तो मिलने वाला है। डट्टे के ऊपर ही पड़ा हुआ है। एक्स्ट्रा लोगों को लगाना ही नहीं था, आप लोग क्या। अरे क्या देख के कर लिया तुमने? मैं कुछ कर रहा है। जाओ ना यार। तुम्हारा इंतजार था। मजा आया। महंगी देंगी। अरे यार दद्दा आ रहा होगा। अरे यार कहाँ का दद्दा आ रहा होगा, उठ ही नहीं पाया, क्या करें। मार भी लगा, स्किप नहीं कर पाया। 3 मिनट तक हेलीकॉप्टर स्किप करेंगे, देखते हैं कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। अरे देख लो ना क्या है यार, देखो मारो बस, कुआ पकड़े भागा तो। टांग में पड़ा, अब हट जाओ ना।
मजा आ रहा होगा तुम्हारा। ऐसे तो तुरंत आता है, अब ढूंढो तो नहीं मिलेंगे। रानी, रानी की रानी तू उधर वाले कमरे में है। एक पेंटिंग दादा कहाँ है? दादी इनसे भूलेंगे। अरे ये लो मजा आया। सिक्योरिटी की लो। स्टेटमेंट पहले ले ले वरना फिर भी दादी जिंदा हुई होंगी। अरे यार क्या हो रहा है, गेम लैग कर रहा है क्या मेरा? और ये पेंटिंग पहले लेके जाता हूँ तो। नाम गेम का नाम ग्रैनी पर है, फोटो दादा के लिए पता है, दादा के लगाने के। अरे यार नहीं खेलना जाऊंगा। आओ अब खेलनी दादी, और दादी हाइड एंड सीक खेल ली जाए। जल्दी थी तुमको, तुम्हारी मियाँ कहाँ है? तो आ रही है। मैसेज ये क्या बड़ा बता रहा है? पेट लग गया, पैर बाकी लग गया आगे। तो कहाँ पर होगी? अरे यार अरे देख लो आओ, पता है आवाज़ें निकाल रही है, डरा रही। आओ दादा दादी जो भी है आओ। अरे आओ ना, आप ऐसे नहीं आएंगे जब हाथ में बंदूक नहीं होगी तब आएंगे। ICU करते हुए
अचानक से आएंगे। देखा देखा देखा, अरे यार कहाँ तक अचानक से आएंगे। लास्ट सेकेंड है। देखो हेलीकॉप्टर की मिल चुकी है, गैसोलीन बाकी है, ग्लास भी मिल चुका है, डपटेक भी मिल चुका है, बाकी है गैसोलीन। आओ अब लग रहा अचानक से आया ना तुम लोग कसम से लग रहा बे रात की खुदी यार। अरे कहीं दद्दा भी आ गया बहुत। अरे यार अरे तेरी मेरी लोल हो गई। दद्दा मत कर यार, अपनी मारेंगे। अरे यार चलो तो और ये आवाजें कौन निकाल रहा है? दम किसका घुट रहा है इधर? दद्दा को बड़ा मजा आ रहा है यार। शॉट मिस हो गया मेरा। अरे यार वाह भैया इतनी जल्दी कमर फट जाएगी दद्दा, इतनी जल्दी ना भागा करो। मतलब पहुंचे नहीं है, घूम के आ गए इतनी जल्दी, पूरा घुमा दिस। हाँ तो ये ना यू वांट टू प्ले, पूरा तो बोलो प्ले। आ रहा उधर से यार, शॉट मिस हो गया, गलती हो गई। खाली नहीं तो मैं ड्रॉप करने के लिए कहा था करेंगे। गैसोलीन बाकी है बस। डपटेक कहाँ पे था? पेंटिंग तो बाकी शायद ना। अरे यार खुदी क्या हमारी औरत है यार। ये अभी अब तक गन नहीं थी, तब तक कोई नहीं आ रहा था। ऐसी गन हाथ से हटी आई भागती भागी। आखिरी दिन है ये क्या बाकी है? डपटेक और गैसोलीन बाकी है। लेजेंड जो दवाइयाँ तो तुम्हारा खाना कौन बचाएगा? गैसोलीन चाहिए।
उठा लेने दो। तुम्हारा वो आ रहा होगा बुड्ढा। क्या पेंटिंग वाह पेंटिंग पड़ी है पहले गैसोलीन बस अब वो मिल जाए ना तो काम हो जाए मेरा। ये क्या हो गया ऐसे मत करो डर जाता है। अबे जाना तुझे सुनाई कहाँ देता है जो गाना गा रहे हो। डांस करते हुए खत्म हो गया डांस। ऐसे भैया जाओ डांस देख पाए। चलो ये पूरा हुआ ग्लास सिस्टम। अरे खाओ यार ये शांति जब गेम करता है। सिर्फ गैसोलीन चाहिए। यार डर लग रहा है आखिरी दिन है बस एक गैसोलीन चाहिए यार। प्लीज पार्ट का क्या करेंगे हम गैसोलीन चाहिए गैसोलीन दो प्लीज टेल मी इधर से भी जाएंगे चलो। ये गैसोलीन पता नहीं कहाँ पे है। बजा के भाग लेते हैं आए देखा नहीं अभी मजा ले रहे हो। अरे दादी तो दिखे ही नहीं पाई। अरे यार अरे अरे यार बीच वाला बहुत है। एक ग्लास अरे यार उठाओ ये ना लाइक करो। ये अपना केक पर यार हैंडबिल को क्या करेंगे गैसोलीन दे दो डॉक्टर से पहले बारिश गैसोलीन चाहिए गैसोलीन कहाँ है
फ्लटिंग यार बस एक जगह है, नहीं तो हो सकता यहाँ पे नहीं हुआ ना तो फिर ज़्यादा मज़ा आया। भैया दे दो, दादी आ रही होगी तुम्हारी आवाज़ सुन के। आओ दादी, तुमको भी बुला दो थोड़ी देर के लिए, सो जाओ, बहुत थकी होगी। चलो उधर गिरना। इसको छोड़ो यहाँ पे, वो कटिंग प्लायर्स, और अगर आप वहाँ पे जाके नहीं मिलेंगे ना तो हम देखा जाए एक जगह दो जगह और है बस। बाकी दो मज़ा आ जाए पूरा। तो ना पता था, हमको लग रहा था नहीं होगा, फालतू जाएगा ये। अब बाकी बचा इनका वो छोटा सा कीड़ा, उसके लिए पहले हमको रेंज ढूंढना पड़ेगा, तब वो पानी खत्म हो तो हम उसके यहाँ जाएं। शॉर्ट का पता नहीं मेरी कहाँ जाना सुन रहा है। मेरी शॉटगन कहाँ रह गई यार, भूल गया कहाँ पे गिर गई थी। और बताओ कहाँ रुकी, घंटी ना बजाओ भैया। 1 सेकेंड, हेलीकॉप्टर मैनुअल भी करना नहीं है हमको। हेलीकॉप्टर मैनुअल भी नहीं है, वरना भी हेलीकॉप्टर क्रैश होगा। तो यहाँ पर हेलीकॉप्टर मैनुअल भी है। मेरी हैंड गन कहाँ मर गई यार, शॉर्ट गन मतलब कहाँ आ गया यार, चाहिए यहाँ पे क्रोबार मिला तो वहाँ तो नहीं फेंक दिया मैंने। अरे दादी बड़ी जल्दी जिंदा हो गई, देखा तो नहीं, नहीं देखा नहीं। देखो दादी हमको चली जाने दो यार, बहुत बकवास मरा बात हो रही थी मुझसे। Do you want to play hide and seek? तो फॉर दिन में बताएंगे तो हम लंच में रहते हैं। दादी गाना बजाने जा रही हूँ। आओ ना यार, आ ही नहीं रही तुम तो। आया मजा, 105 मिनट खेलो, 2 मिनट खेलो।
था, माँ कुत्ता मार दिया मैंने। अबे चुप यार, बस मर गए। अरे देख ये लो, आंखें लाल हो गई हैं। अब कहाँ चला दिया? भैया चुप हो जाओ यार, कितना चिल्लाओगे? मरने के बाद भी चिल्ला रहे हो। अब एक कौन सी जगह रह गई यार? एक जगह नीचे मेरा वो बाकी है, वहाँ से नहीं मिला यार। हाय हाय मेरी शॉपिंग हो गई यार। क्रोबार लेके नीचे जाओ, वो सब आ ना जाए, काम लग जाए, मेरा पता चला। ये क्या है? बहुत सही। हम क्या करें? क्योंकि गैसोलीन तो हमने हर जगह ढूंढ लिया और कोई चारा नहीं है। और ये पता नहीं दरवाजे की वो भी नहीं है। तो ये अब कहाँ हो सकती है? क्या रह गया भैया? हमने क्या छोड़ दिया? कौन सी जगह छोड़ दी, बता दो। ये कौन है बे? पेट्रोल की आओ, मजा आया? टांगों में पड़ा? भागी भागी आ रही है, हम भी मारेंगे। भैया कौन सी जगह रह गई यार? कौन सी जगह रह गई है? कोई ये भी ढूंढ लिया, ये भी हो गया। ठीक है, ये भी हो गया कुत्ता। ये कुछ नहीं है। कर लेते हैं। ये दरवाजे पे नहीं है, देखते हैं, यहाँ पे तो कुछ नहीं है। अरे यहाँ पे तो कुछ नहीं है। तो भाई यार, गैसोलीन नहीं मिली। ये देख के क्या कर लिया तुमने? पड़ा दादी तो नहीं आने वैसे में। उठाओ लेके सेफ बस भैया हो जाए एस्केप। भाई
मैनुअल भी तो नहीं है मेरे पास। अब वो कहाँ है? हेलीकॉप्टर मैंने कहाँ ढूंढे भैया? यार ये कहाँ गया? अब मेरे आ रही गुस्सा क्योंकि अब हेलीकॉप्टर मैनुअल कहीं नहीं मिल सकती है। ये चीज़ यहाँ ढूंढ डाली है। बहुत सही। गाइस हो चुका है, हेलीकॉप्टर के बस होने वाला है। हेलीकॉप्टर मैनुअल मिल चुकी है। भाई यार कैमरा, अरे यार नहीं, अब बुड्ढे नहीं, बुड्ढे हम बहुत मारेंगे कैमरे। बुड्ढे ने देख भी लिया है। भाई प्लीज यार झुकना मत बुड्ढा, प्लीज झुकना मत, प्लीज यार नहीं। भाई बच गए, जस्ट बचे हैं। हालत खराब हो गई थी, कमीना पता नहीं क्या कर रहा था वहां पे। देखो हमको जाने दो, हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं। फाइनली हो चुका है हेलीकॉप्टर के। भाई वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन ऑन कर देना। हेलीकॉप्टर स्केप हो चुका है। चेंज हो गया क्या साउंड? चलो यार अब रुक जाओ यार।